नमस्कार, मैं हूं अवनी चौधरी और आप देख रहे हैं लिविंग इंडिया न्यूज। भारत में कोरोना के समय जो दवाइयां सबसे उपयोग में थी, जिसने लाखों लोगों की जान बचाई है, अब वही दवाइयां बैन होने जा रही है। इतना ही नहीं, इसके साथ 13 और दवाइयां भी बैन होने जा रही है। इसके पीछे क्या है कारण, देखें इस रिपोर्ट में। हाल ही में केंद्र सरकार ने फौरन आराम पहुंचाने वाली दवाई फिक्स्ड डोज कॉम्बिनेशन दवाओं पर रोक लगा दिया है। इनमें पैरासीटामोल और निमोसुलाइड जैसी प्रचुर मात्रा में बिकने वाली दवाएं भी शामिल हैं। ये दवाएं तुरंत आराम देती हैं, लेकिन इनसे नुकसान का खतरा अधिक होता है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने एक्सपर्ट कमेटी की राय पर ये फैसला लिया है। साथ ही केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने इन दवाओं पर प्रतिबंध लगाने के साथ अधिसूचना भी जारी की है। सरकार के द्वारा गठित विशेषज्ञ सलाहकार समिति ने पिछले साल अप्रैल में अपनी रिपोर्ट सौंपी थी। इनमें कहा गया था कि इन दवाओं का कोई मेडिकल औचित्य नहीं है। चलिए आपको बताते हैं सरकार की ओर से कौन कौन सी दवाइयां बैन की गई हैं। निमोसुलाइड, पैरासीटामोल, क्लोरफेनिरामाइन और कोडीन सिरप, फाल्कोडाइन और पैरामेथाजीन, एमोक्सिसिलिन और ब्रोमोक्सिन, डेक्स्ट्रोमेथर्न, अमोनिया क्लोराइड मेंथोल, पैरासीटामोल और ब्रोमोक्सिन, फेनिलिफ्राइड, क्लोरफेनिरामाइन, गुइफेनेसिन, साल्बुटामॉल और फ्लोरफेनिरामाइन। वहीं एक्सपर्ट कमेटी ने अपनी सलाह में कहा था कि एफडीसी दवाओं का कोई मेडिकल औचित्य नहीं है और ये मनुष्य के लिए खतरा हो सकती है। इसलिए व्यापक जनहित में 14 एफडीसी के निर्माण, बिक्री और वितरण पर रोक लगाना आवश्यक है। ये प्रतिबंध 940 के ड्रग्स और कॉस्मेटिक्स एक्ट की धारा 26A के तहत लगाया गया है। बता दें, एफडीसी दवाएं उन्हें कहा जाता है जो 2 या 2 से अधिक दवाओं के मिश्रण से तैयार होती है। इन्हें कॉकटेल दवाएं भी कहा जाता है। साल 2016 में सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर गठित एक विशेषज्ञ पैनल ने कहा था कि इन दवाओं को बिना वैज्ञानिक डेटा के रोगियों को बेचा जा रहा था। उस समय सरकार ने 344 ड्रग कॉम्बिनेशन के निर्माण, बिक्री और वितरण पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की थी। अभी जिन दवाओं पर प्रतिबंध लगाया गया है वो इसी कॉम्बिनेशन का हिस्सा है। बता दें, पैरासीटामोल बाजार में एक ऐसी दवाई थी जिसे सरदर्द, बुखार, माइग्रेन में सबसे ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है। ये ऐसी आम दवाइयों में गिनी जाती थी जिसको सब बिना डॉक्टर की सलाह के ले लिया करते थे। लेकिन अब ये बाजार में नहीं मिलेगी, क्योंकि इस दवाई से जितनी जल्दी आराम मिलता है उतनी ही तेजी से हमारी बॉडी पर दुष्प्रभाव डालती है। इसलिए सरकार ने पैरासीटामोल सहित 13 दवाइयों पर रोक लगा दी है।